सो गाइज हम निंजा 300 की डिलीवरी के लिए अभी चंडीगढ़ ही जा रहे हैं। चंडीगढ़ में एस्को मोटर चंडीगढ़, वहाँ पे आज डिलीवरी है बाइक की, तो वहीं पे अभी जा रहे हैं। तो ऑलमोस्ट अभी पहुँच गए हैं। तो ये रही हमारी निंजा 300 जिसकी डिलीवरी है आज। तो इसका रिव्यू देख लो एक बार। ये है कैंडी लाइन ग्रीन कलर, और इस बाइक की आवाज़ भी आपको सुनाएंगे बाद में। ये BS6 मॉडल है 2021 का, डबल सिलेंडर। ऑलमोस्ट लुक तो कोई चेंज की नहीं है, वैसे ही है, लेकिन बहुत जबरदस्त ग्राफिक चेंज है इसके, बहुत बढ़िया लुक है। अगर आपको बेटर फील लेनी है तो आपको हेडफोन पहन लेने चाहिए अभी। यहाँ पे ये जो बटन दिए है, यहाँ पे आप जो है टाइम सेट कर सकते हो। ये यहाँ पे इसके सिलेंडर दिए हुआ है, डबल सिलेंडर। इनका थोड़ा सा स्टाइल चेंज कर दिया इन्होंने। ये यहाँ पे ZX10R भी खड़ी हुई है निंजा की, बहुत ही ज़्यादा एग्रेसिव है ये बाइक। और भी बाइकें खड़ी हुई है यहाँ पे, ये निंजा 650 है, इसका साउंड भी बहुत अच्छा है। स्टार्ट करते हैं। तो अभी चल के देखते हैं अपनी निंजा 300 सीटिंग पोजीशन कैसा है उसका बैठ के। ये रही अपनी निंजा 300, वाह बड़ी जबरदस्त लुक है, वाह। और इसकी एवरेज है, कंपनी जो है अपनी 30 क्लेम कर रही है, बाकी देखते हैं। और इसका भी चलते हैं अभी, और इसका साउंड सुनाते हैं आपको बाहर जाके। वो भी हम निकलेंगे इसको लेके, और यहाँ पे पहले इसमें बिलिंग हो रही है अभी, इनको अभी पेमेंट हो रही है अभी, तो यहाँ पे पेमेंट कर देंगे हम। तो अब निकलते हैं, चलो।
अभी घर जा रहे हैं, अभी आपको इसका साउंड सुनाते हैं। इस घर में बहुत मस्त साउंड होती है। चलो।